तो गाइस अगर आपका बजट 20,000 रुपीज है और 20,000 में आपको एक कंप्लीट गेमिंग पीसी बिल्ड चाहिए अलॉन्ग विद मॉनिटर, तो कुछ भी इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? अभी ये जो कंप्लीट सेटअप बिल्ड होगा उसमें आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो फ्री आएगा। इसमें प्रोसेसर है Ryzen 3 का 3200G प्रोसेसर है, 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर है, MSI का B450 MA Pro Max मदरबोर्ड है, 8GB की 3200 मेगाहर्ट्ज की T-Force की रैम है लाइफ टाइम वारंटी के साथ, 500GB की क्रूशियल की SATA SSD है, एंटी स्पोर्ट्स का 400 वॉट का SMPS है, 3 RGB फैन वाला कैबिनेट है, 19 इंच का जेस्चर का मॉनिटर है। ये कंप्लीट सेटअप जाएगा आपको 20,000 में। ओके गाइस, अगर आपको 20,000 में कंप्लीट पीसी बिल्ड चाहिए अलॉन्ग विद मॉनिटर एंड कीबोर्ड माउस कॉम्बो, तो आप आज डिजिटल अलायंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। सर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है और व्हाट्सएप लिंक अबाउट सेक्शन में है, तो आप उनको जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।